हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो। आई होप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज जा रहा हूँ मैं बोट रेसिंग दिखने के लिए। आप सभी लोगों को भी बोट रेसिंग दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए पूरा लास्ट तक और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ जुड़े रहिए। आप लोगों को आज दिखने को मिल जाएगा बोट रेसिंग। हमारे इधर का जो लोकल एरिया है उधर एक बोट रेसिंग हो रहा है। फिलहाल अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, आधा घंटा के अंदर स्टार्ट हो जाएगा। और मैं जा रहा हूँ वहाँ पर जहाँ पर बोट रेसिंग हो रहा है और आप सभी को बोट रेसिंग दिखाने की कोशिश करेंगे जितना हो सके। जस्ट आप लोगों को इस वीडियो को अंत तक देखना है और अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना है। तो चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मैं घर से निकल चुका हूँ। जहाँ पर बोट रेसिंग हो रहा है वो जगह लगभग मेरे घर से 2 किलोमीटर्स दूरी पर है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पीछे स्कूटी खड़ा है और स्कूटी लेकर जा रहे हैं बोट रेसिंग दिखने के लिए। तो आप सभी लोग ब्लॉग में बने रहिए। यहाँ से लगभग लाइन शुरू हो गया है गाड़ियों का और जितना आगे जाएंगे और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होने वाला है। आप लोग देख सकते हो दोनों साइड में गाड़ी कितना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा गाड़ी है। दोनों रोड के दोनों साइड में बहुत ज़्यादा गाड़ी है और यहाँ से लगभग 1 किलोमीटर दूर से गाड़ियों का लाइन शुरू हो गया है। ओ भाई साहब, इतना ज़्यादा ट्रैफिक गाइस, यहाँ पर हालत बहुत ख़राब है। इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, आप लोग देख सकते हो। स्कूटी को उधर रख दिया, पता नहीं रेसिंग दिखने को मिलेगा या नहीं, आगे जाके पता चल जाएगा सब कुछ। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा। गाइस फाइनली पहुंच गया लोकेशन पर, लेकिन बहुत ज़्यादा भीड़ है। सामने देख सकते हो, देखिए लोकेशन पर पहुंच गया। ये यहाँ पर ही बोट रेसिंग हो रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़। ओह माय गॉड, सोचो मत, बहुत ज़्यादा भीड़। डबल 2 में अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके। ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है। मेरा गाड़ी वो सामने रखा है वहाँ पर, पता नहीं यहाँ से निकलेंगे कैसे, क्योंकि बहुत ज़्यादा जाम है, गैदरिंग है। देख सकते हो कितना ज़्यादा लंबा लाइन है गाड़ियों का। ये है अपना गाड़ी, पता नहीं यहाँ से निकलेंगे कैसे, बहुत ज़्यादा गैदरिंग है। अभी तो कम से कम 1 आवर वेट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, जाम से निकलने का बहुत डर था, पर जैसे तैसे वहाँ से निकल गया, लेकिन सामने आकर फिर अटक गए। तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं अपने घर। बहुत ज़्यादा जैम था तो वहाँ से जैसे तैसे निकल गया।